cineinc.com. سیے مسلسل کارگر ہوتی گئی، زندگی لحظہ بلحظہ مختصر ہوتی گئی، سانس کے پردوں میں بچتا ہی رہا ساز حیات، موت کے قدموں کی آہٹ تیز تر ہوتی گئی۔ مجاز جس عمر میں مرے وہ آپ کی عمر سے چھوٹے تھے، ہی واز آل آف 44 ایئرز اولڈ۔ 44 ایئر ہمارے آپ کے سامنے جوان بچے ہیں، 44 ایئر کی عمر میں بغیر کسی فزیکل بیماری کے آلموسٹ سیلف انڈیوسڈ طور پہ مرنا کوئی نارمل بات نہیں ہے۔ تو ہماری خالہ نے جو مضمون لکھا ہے جگن بھیا اپنے بھائی پہ، نہایت عمدہ مضمون ہے، اینڈ اٹ اینڈز آن دس نوٹ کہ مجاز کی موت اس طرح سے کیوں ہوئی، اور یہ سوال ہر حساس دماغ میں باقی رہ گیا۔ تو یہ سوال جو آپ نے پوچھا ہے تو کمپلیٹلی لیجیٹیمیٹ سوال ہے، یہ تو بالکل ہی لیجیٹیمیٹ سوال ہے کہ کوئی آدمی جو پاپولر ہو، جو گڈ لکنگ ہو، جو مقبول، خوش شکل، خوش مزاج، ٹیلنٹڈ اینڈ ڈیپلی اڈورڈ بائی دا فیملی اینڈ بائی فرینڈس، وائی وڈ سچ اے پرسن ڈسٹروائے ہم سیلف لائک دس؟ اٹس اے ویری امپورٹنٹ کوسچن ٹو آسک۔ تو اس کے بعد میں ظاہر ہے کہ ایز اے نیفیو تو آئی کی ناٹ تھنک، بٹ ایز اے ڈاکٹر اینڈ اے سائیکو اینالسٹ آئی اسپینڈ اے لاٹ آف ٹائم تھنکنگ۔ تو اس سوال کا جواب جو ہے کئی لیئرس میں ہے۔ پہلا یہ نہیں ہے کہ مجاز کی موت 5 دسمبر 1955 کو ہوئی، مجاز بہت دن سے مر رہے تھے۔ میں نے کسی شاعر میں دیکھی، موت جو ہے وہ شعرا کا ایک کافی محبوب موضوع ہے۔ کیوں؟ کہ ایک تو اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے۔ فیکٹ یہ ہے کہ آپ کو اور مجھے کچھ پتہ نہیں ہے کہ مرنے کے بعد کیا ہونے والا ہے، یا کچھ ہوتا بھی ہے یا نہیں ہوتا ہے، اور یہ اس کا بھی کیا یقین ہے۔ تو لہٰذا میں جتنے مذہبی ہیں بہت زیادہ جو جنت و دوزخ کو مانتے ہیں ان کو میں اتنا ہی پاگل سمجھتا ہوں جتنا کہ جن کو پورا یقین ہے کہ کچھ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ دونوں کو پتہ نہیں ہے۔ تو شاعر کو یہ جو گیپ ہے نہ پتہ ہونے کا، اٹ اٹریکٹس، تو اس میں وہ شاعر اپنی فینٹسی ڈال سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرے، موت کو آئیڈیلائز کیا جا سکتا ہے، میسوکزم، سفرنگ، کہ دیکھیے مجھ پہ کیا دنیا نے ستم کیا ہے، وہ بڑھتے بڑھتے موت کو بھی میں مر جاؤں گا، ٹھیک ہے۔ پھر یہ قربانی، اس میں خاص طور پہ حضرت عیسیٰ سے آئیڈینٹیفیکیشن، تو اس قسم کی وجوہات سے موت از اے ویری فیوریٹ ٹاپک آف پوئٹس۔ لیکن اگر آپ ان کے عہد کے چار شاعر اٹھا لیں، علی سردار جعفری، فیض احمد فیض، مخدوم، جان سر اختر، آپ دیکھیں کہ اینڈ کمپیئر دیز فور ود مجاز، نو بڈی ہیز بین سو پری آکوپائڈ ود ڈیتھ ایز مجاز واز۔ اینڈ ایون اف دیر از اے پوئم بائی سردار جعفری اباؤٹ ڈیتھ، میرا سفر، اٹ اینڈز آن اے ہوپ فل نوٹ، یا ایک اختر صاحب کی نظم ہے آخری ملاقات، اور اس کے بعد جو انہوں نے اپنی بیٹی پہ لکھی ہے آخری لمحہ، یہ نظمیں لکھی ہیں جو ہے 60 سال کی عمر میں، 65 سال کی عمر میں، یہ نظمیں 30 سال کی عمر میں نہیں لکھی ہوئی ہیں۔ 30 سال کی عمر میں نہ کیفی صاحب، نہ سردار جعفری، نہ فیض، نہ جان سار اختر، نہ مخدوم ور رائٹنگ اباؤٹ کہ میں مر جاؤں گا۔ مجاز صاحب کی شاعری میں کتنی ہی غزلوں میں ہے ذکر، اور کتنی ہی دو تین ربائیاں بھی ہیں، جس میں سب سے مشہور تو یہ ہے کہ زندگی سانس دے رہی ہے مجھے، سحر و اعجاز دے رہی ہے مجھے، اور بہت دور آسمانوں سے موت آواز دے رہی ہے مجھے، ریٹن ایٹ ایج 37۔ وائی؟
Why is a 37-year-old man is thinking death is calling him, right? तो पहला जवाब ये है आपके सवाल का कि मजाज की डेथ मिस्टीरियस ज़रूर है, लेकिन वो मिस्ट्री बहुत दिनों से चल रही थी और उनकी मौत हल्के हल्के हो रही थी बहुत दिनों से, नंबर एक. नंबर दो कि उनकी मौत हुई नहीं, उन्होंने अपनी मौत की. इट वॉज़ नॉट एन एक्सीडेंट, इट वॉज़ नॉट दैट ही वॉज हिट बाई अ ट्रेन. अब बंगाली के शायर हैं बहुत मशहूर, जीवनानंद दास, जो कि मेरे ख्याल से टैगोर से अच्छे शायर. He also died at 34-35, but he died in a tram accident. One tram collapsed with other. तो उसकी बेचारी की तो कुछ नहीं, वो तो नहीं चला रहा था ट्रैम. मजाज 5 दिसंबर की शाम को, उस ज़माने में जबकि नहायत सर्दी होती थी लखनऊ में, एक चिकन का कुर्ता और एक पजामा पहने हुए 5 दिसंबर की रात में ऊपर छत पे शराब पी रहा है पूरी रात, रात में 3 बजे तक चिकन का कुर्ता पहने हुए. ये जो है ये एक्सीडेंट नहीं है, ये सुइसाइड. इट्स ए सुइसाइड, सटल सटल क्रॉनिक, यू नो नुआंस, बट इट इज ए सुइसाइड. ये दूसरी बात है. इट्स सो अगर इन दो बातों को जोड़ लें तो मजाज वॉज क्रॉनिकली सुइसाइडल. अब सवाल यह है कि क्रॉनिकली सुइसाइडल क्यों होगा आदमी? सरफेस पे तो दिखाई देता है कि इतने माँ इनसे प्यार करती थी और सारा ख़ानदान जान छिड़कने को तैयार था. मेरी वालदा और मेरी खाला अपने भाई को इतना आइडियलाइज करती थी, और उनकी अम्मा जो थी मजाज की, मेरी नानी, उनको ज़रा ज़रा सी बात पर इतनी मोहब्बत, इतनी सब कुछ. तो इतना जिसको प्यार किया गया हो, आप लगते हैं कि आपकी वालदा ने आपको प्यार किया है. इट इज़ ऑब्वियस टू मी, इट शोज यू आर नॉट सुइसाइडल. यू वॉन्ट टू लिव, यू वॉन्ट टू डू थिंग्स, यू आर इंटरेस्टेड इन लाइफ. वाई इज़ ए लव्ड बॉय सो सुइसाइडल? दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी पजलिंग. इसमें मैंने सोचना जब शुरू किया तो फिर मैंने अपने खालिद से बात की. मैंने उनसे वहाँ से अमेरिका से फ़ोन करके काफ़ी डिस्कशंस किए. तो ये बात जगन भैया में भी लिखी है. 9 साल की उम्र तक, जब मजाज 9 साल के थे, तो इनको कहीं अकेले जाने की इजाज़त नहीं थी. हर जगह एक नौकर साथ चलता था. ऐसा नहीं था ये वो राजा महाराजे थे ये लोग, लेकिन ये था कि कहीं चोट ना लग जाए. अच्छा, इतना प्रोटेक्टिवनेस क्यों भाई? बच्चे को अगर आपका लड़का है तो लड़के को पेड़ चढ़ने दो, एक बार गिर जाएगा कुछ बात नहीं है, साइकिल चलाने दो, एक बार एक्सीडेंट हो जाएगा, अगर चोट लगेगी तो अगली बार एहतियात से चलाएगा. तो आप ये सोचिए उस बच्चा क्या सोचेगा अपने बारे में, कि मैं कोई चलता फिरता बम हूँ कि फट जाऊँगा, मैं कोई वीकलिंग हूँ कि मैं ज़रा सी मुझे चोट लगेगी तो मैं मर जाऊँगा. ये मेरी माँ मेरे बारे में क्या सोच रही है? मेरी माँ को मेरे ऊपर इतना भरोसा क्यों नहीं है कि मैं पेड़ पर चढ़ सकता हूँ, साइकिल चला सकता हूँ, छलांग मार सकता हूँ? मुझ पर इतना इसको क्यों खौफ है कि मैं मर जाऊँगा? कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसके दिल में ये ख्याल कि मुझे मर जाना चाहिए? अब ये सवाल जब जहन में आएगा, ज़ाहिर है कि ये तलख बात है, लेकिन हम डॉक्टर हैं, हमें तलखी से और अच्छाई और बुराई से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ ट्रूथ से मतलब है. तो अब इसके पीछे जाइए तो पता चलता है कि मजाज के 2 भाई मर चुके थे इनके पैदा होने से पहले. एक भाई कोई 8-9 साल के थे, एक भाई थे 2 साल के जो इनसे पहले मरे, और जब ये 2 1 साल के थे तो एक और भाई जो इनसे बड़े थे मरे. तो नतीजे के तौर पे भाइयों की मौत, 3 भाइयों की, 2 जो पहले मर चुके थे और 1 जो बाद में मरे, इस मौत का साया इनके ऊपर था, और इस मौत की वजह से माँ ने इन्हें ओवर प्रोटेक्ट करना शुरू किया. अब सोचें कि बच्चा क्या सोच रहा है, बच्चा क्या सोच रहा है? बच्चे के भी ख्याल आते हैं, ऐसा तो नहीं है. अब ये नहीं है कि छोटे बच्चे के ख्याल नहीं होते, 1 साल के बच्चे के ख्याल होते हैं. जैसे अगर आप घर में कुत्ता पालें तो ये नहीं है कि कुत्ता सोच नहीं रहा है, सिवाय इसके कि कुत्ते को उर्दू और अंग्रेज़ी नहीं आती है, इसका मतलब नहीं है कि कुत्ते के ख्याल नहीं हैं और उसके जज्बात नहीं. उसी तरह बच्चे के जज्बात और ख्याल हैं, चाहे उसके पास ज़बान ना हो, पैराए इजहार ना हो उन बातों का, और ख़ुद सोच सकने की सकत ना हो, लघवी सकत ना हो. लेकिन कहीं ना कहीं बच्चे को एहसास ज़रूर है कि व्हाई एम आई सो ओवर प्रोटेक्टेड, व्हाट इज़ द डेंजर शी इज़ प्रोटेक्टिंग मी फ्रॉम, एंड व्हाट इज़ माई रिस्पॉन्सिबिलिटी इन द फैक्ट दैट दीज पीपल डाइड. तो वहाँ से एक तो एहसास है जुर्म कि ये 3 भाई मर गए और मैं जिंदा हूँ, मैं क्यों नहीं मर जाता, ये इन लोगों को ज़िंदा रहना चाहिए था, क्या मेरी ज़िंदगी एक मौत से ख़रीदी गई है? तो फिर तो मेरे मुझ पर उधार है ये ज़िंदगी, ये मौत का पेमेंट मुझे देना पड़ेगा.
दूसरी बात कहती है, एक फिनोमेना होता है परवेज साहब, उसे कहते हैं रिप्लेसमेंट चाइल्ड, कि जब कोई औरत प्रेग्नेंट होती है मॉर्निंग के पीरियड में, इद्दत में, कि भाई मर गया है, मियाँ मर गया है, या ये कि बहन मर गई है, एक बच्चा मर गया है, और उसके बाद वो 3, 4, 5, 6, 8 महीने के अंदर, 10 महीने के अंदर हामला हो जाती है औरत, तो अब क्या है कि वो जो मरा हुआ आदमी है उसके जो जज्बात हैं उसकी तरफ, वो इस फीटस पे, इस बच्चे पे जो पेट में है उस पे ट्रांसफ़र होते हैं। तो ये जब बच्चा पैदा होता है तो एक तरफ तो इसको बहुत स्पेशली ट्रीट किया जाता है कि ये हमारे ज़ख्म भर देगा, जो हमारा सोग का और इद्दत का ज़ख्म था और वो हमें भर देगा। दूसरी तरफ ये एक तो स्पेशल है, लेकिन दूसरी तरफ ये तो वो है ही नहीं जो जो मैं खो बैठी हूँ। तो एक तरफ जो है माँ के मैसेज होते हैं कि तुम बहुत उम्दा हो, तुम बहुत बढ़िया हो, तुम सबको खुश करोगे, तुमने मुझे खुश कर दिया है, तुमने मुझे हील कर दिया है, यू आर वेरी स्पेशल। ऑन द अदर हैंड यू आर नोबडी, यू आर नॉट द पर्सन आई लॉस्ट, हु आर यू? दिस क्रिएट्स ऑल्सो ए काइंड ऑफ फीलिंग इन द चाइल्ड दैट आई एम टैलेंटेड बट आई एम बेसिकली वर्थलेस। तो एक ये रिप्लेसमेंट चाइल्ड फिनोमेना और दूसरी सर्वाइवर गिल्ट, ये इनके अंदर बचपन से थी। दूसरी बात क्या है कि माँ से जब इतनी क्लोजनेस हो बेटे की, जहाँ के बाप का रोल कम हो, तो इनके फादर जो थे हमारे नाना, वो एक शरीफ, खामोश, चुपचाप, मेहनती आदमी थे और नेक आदमी थे। ही वॉज अ गुड मैन, एन इंडस्ट्रियस मैन, क्वाइट मैन, बट बेसिकली एन ऑफिस मैन, ए कंपनी मैन, नौकरी घर, नौकरी घर, कुछ नमाज पढ़ ली, कुछ टहलने चले गए, कोई ज़्यादा उन्हें ना सिगरेट, शराब, किसी चीज़ का शौक़ नहीं था, और खामोश तबक के आदमी थे। तो रिलेटिवली फॉर ए चाइल्ड ही वॉज नॉट ए स्ट्रॉन्ग फादर, ही वॉज ए वीक फादर। तो अगर माँ से मोहब्बत इतनी मिले और फादर वीक हो, तो जो है एक ज़रूरी होता है कि फादर का एक दीवार बनना माँ और बेटे के बीच में। मेरा क्लियर है इस पर कि कैसे मुमकिन कि हेर फेर ना हो, कैसे मुमकिन कि हेर फेर ना हो, बीच खेतों के अगर मुंडेर ना हो। तो उसी तरह से ये बाप का मुंडेर का काम है, अगर बाप वीक है तो मुंडेर नहीं है, जब मुंडेर नहीं है तो बच्चे को लगता है कि ये माँ पूरी मेरी है, अगर पूरी है मेरी तो कोई औरत जो ऐसी है वो कि कोई हर औरत मेरी, कोई औरत ऐसी नहीं है जो मेरी नहीं है। तो एक तरफ से ये ग्रैंडियोसिटी शुरू होती है, तो नतीजे के तौर पे चार्मिंग हो जाता आदमी, अब औरतें उसे मोहब्बतें करती हैं। दूसरी तरफ से उसे गिल्ट भी होती है कि मैंने बाप का खून कर दिया माँ से मिलके। तो ये तीन लेयर, इसीलिए उनकी जब मोहब्बत भी हुई उनकी तो एक शादीशुदा औरत से, बल्कि जिसे को हमारी खाला ने लिखा है जो कि एक भारी भरकम शौहर की मिल्कियत थी, ये भारी भरकम शौहर जो है ये एक्चुअली एक फादर की पोजिशन है। तो तीन फैक्टर मैंने निकाले तमाम साइकोलॉजिकल स्टडी से, जिनको बॉयल डाउन करके ये आइडेंटिफाई किया। नंबर एक, ही वॉज ए रिप्लेसमेंट चाइल्ड, ही वॉज कंसीव्ड मोस्ट लाइकली ड्यूरिंग ए मैटरनल मॉर्निंग। रिप्लेसमेंट चाइल्ड की फेट जो है फेम और डिस्ट्रक्शन बहुत होती है। नंबर दो, ही हैड सर्वाइवर गिल्ट, दो बच्चे पहले मरे थे, एक इनके पैदा होने के बाद, भाई, तीन लड़के मरे, सो ही हैड सर्वाइवर गिल्ट दो। एंड तीसरे, ही हैड द गिल्ट ऑफ अनड्यू लव फ्रॉम द मदर एट द कॉस्ट ऑफ मार्जिनलाइजिंग द फादर। जैसे उनका मशहूर जुमला है, किसी ने कहा कि आप इतने शराब पीते हैं और इतनी देर देर तक जागते हैं और देर देर तक घर आते हैं, आपके माँ बाप कुछ गुस्सा नहीं करते? तो कहते हैं लोगों की औलाद सादतमंद होती हैं, मेरे वालदैन सादतमंद हैं। मज़े का जुमला है और दिलचस्प है, लेकिन इसके पीछे एक तरफ की तलखी है, एक तरफ की उदासी है कि माँ बाप का सादतमंद होना मुनासिब नहीं है लड़के की ग्रोथ के लिए। औलाद के लिए ज़रूरी है कि माँ बाप जो हैं थोड़े भारी भरकम हो। तो ये चक्कर हुआ। ये तीन जो चीज़ें थी, सर्वाइवर गिल्ट, रिप्लेसमेंट चाइल्ड एंड एडिपल गिल्ट, एडिपल विक्ट्री, दीज थ्री थिंग्स सोड ए वेरी डीप सीड ऑफ गिल्ट इनसाइड ऑफ हिम एंड सेल्फ डिस्ट्रक्टिवनेस। उसकी वजह से सिगरेट ज़्यादा पीना, उसकी वजह से खाना ठीक से ना खाना, उसकी वजह से शराब पीना, उसकी वजह से घटिया शराब पीना, उसके वजह से दिन दोपहर में कहीं पर भी बैठ जा के शराब पी लेना। उमर खयाम ने शराब पीने के बारे में मेरे ख्याल से सबसे अच्छी राय दी। उमर खयाम कहते हैं कि शराब पीने के तीन उसूल होने चाहिए, और
मैं खुद अपनी तारीफ नहीं करूंगा, मैंने तो इसमें हज़ार गलतियां खुद ही की हैं, हल्के हल्के 70 साल की उम्र में जाके सीख रहा हूं। कम कम पियो, कभी कभी पियो, और किसी किसी के साथ पियो, ये भी बड़ी बात है, हर आदमी के साथ ना बैठ जाओ शराब पीने। तो इन्होंने तीनों रूल तोड़े उसके, बल्कि जोश साहब ने नज़म भी लिखी है इनके बारे में, पंदनामा बर सलाह मियाँ मजाज, जिसमें शेर है कि रात तो मैं के नाम है प्यारे, दिन का पीना हराम है प्यारे। तो सारे लोग परेशान थे इतनी शराब पीने से, तो टू मच ड्रिंकिंग, टू मच स्मोकिंग, नॉट ईटिंग प्रॉपरली, नॉट पुटिंग ऑन प्रॉपर क्लोथ्स एंड सच ऑन वन साइड, ऑन द अदर साइड इनॉर्मस चार्म, इनॉर्मस क्रिएटिविटी, इनॉर्मस लव ऑफ चिल्ड्रेन, विच इज़ अ रिमार्केबल थिंग फॉर ए पोएट। वो भी, वो बच्चों से इतनी मोहब्बत क्यों है, क्योंकि वो बच्चे जो मर गए हैं उनको ज़िंदा करना है। तो ये सारी कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं इनके कैरेक्टर में, उसकी वजह से 20-25 साल की उम्र से जो इनकी शायरी है, और शायरी कम है इनकी, लेकिन जितनी भी शायरी है उसमें बहुत से मौत के शेर हैं। इस वक्त मुझे जहन में नहीं है जो मैंने अंग्रेज़ी में मजमून लिखा है, मैंने कोई 8-10 शेर कोट किए हैं जो कि अर्ली एज में लिखे हुए, 30-31 की एज में लिखे हुए शेर हैं, जिसमें कि मुझे मर जाना है, मैं मर जाऊँगा, फ़लाँ फ़लाँ। अब इस सिलसिले को मैं इस बात पर ख़त्म करता हूँ कि उनका एक शेर है जो कि बहुत हिट शेर है और बहुत आसानी से समझ में आ जाने वाला शेर, लेकिन उस शेर के मतलब मैं समझता रहा बहुत दिनों तक, लेकिन जब इनकी मौत के बारे में सोचना शुरू किया तो एक नए मतलब उसके वाजे हुए मेरे। वो शेर यह है, कुछ तुम्हारी निगाह काफिर थी, कुछ मुझे भी ख़राब होना था। तो ये शेर हम समझते हैं एक फ्लर्टेशियस औरत है जिससे आपको इन्फैचुएशन हो गया है, उससे आपको इश्क हो गया है, कुछ वो भी आपको चाहती है कि उससे आपको इश्क हो जाए, फलां फलां। कुछ तुम्हारी निगाह काफिर थी, कुछ मुझे भी ख़राब होना था। लेकिन ये तो जवानी की लेयर है इसके ऊपर, उसमें जो बचपन की लेयर है वो माँ की आँखें हैं, क्योंकि देखिए मदर्स आईज़ हैव ए वेरी प्रोमिनेंट एंड वेरी सिग्निफिकेंट रोल इन इट पर्सनैलिटी फॉर्मेशन। हमारी माँ हमको कैसे देखती है, उसकी आँखों में क्या जज्बा दिखाई देता है, उससे हमारी पर्सनैलिटी की फाउंडेशन शुरू होती है। तो अब इनकी अम्मा ने जब इन्हें गोद में लिया होगा तो दो मरे हुए बच्चे जहन में हैं, बेटे, उसके बाद कुछ ही दिन बाद, दो साल बाद, अभी दो साल की देते से होंगे, वो एक और बेटा मर गया। तो माँ की आंखों में क्या जज्बा होगा कि बेटा अब तुम ही एक मेरी मर्द औलाद रह गए हो, अंसार साहब तो बाद में पैदा हुए ना, तुम ही मेरी एक मर्द औलाद रह गए हो और तुम ही मेरा सारा असासा हो, तुम ही मेरा खजाना हो, सब कुछ एक। और दूसरा ये, तुम तो एक हो, मेरे तो तीन चले गए, यू आर ओनली 25% ऑफ वॉट आई ओन्ड, तो तुम तो पूरे नहीं हो। कुछ तुम्हारी निगाह काफिर थी, कुछ मुझे भी ख़राब हुआ था। ये सेल्फ डिस्ट्रक्टिवनेस के बारे में है, अर्ली, एट ए डीपर लेयर, एट ए हायर लेयर इट्स अबाउट एरोटिसिज्म एंड इन्फैचुएशन। दोज आर द सीक्रेट्स ऑफ व्हाई ही डिस्ट्रॉयड हिमसेल्फ। नाउ वेदर ही वॉज, आजकल की जो पार्लेंस है इसमें बोलते हैं बाईपोलर कंडीशन, या उस ज़माने में बोलते थे हमारे यहाँ मेनिक डिप्रेसिव इलनेस, परहैप्स ही हैड दैट ऑल्सो, परहैप्स ही हैड सम जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन टुवर्ड्स अल्कोहलिज्म एंड मेनिया, परहैप्स, बट आई थिंक इट वॉज ए लार्जली सेल्फ इंजीनियर्ड डिस्ट्रक्शन एंड अल्टीमेटली एन एक्ट ऑफ वियर्ड नोबिलिटी इन विच ही सैक्रिफाइज्ड हिज ओन सेल्फ बिट बाई बिट डिस्ट्रॉयड हिमसेल्फ आउट ऑफ the guilt at having survived while his three brothers had died. Thank you very much. Sher ki raat aur main na shaad na kara phiru jagmagati jaagti Cine.com